तो आप में टेपर चेक कर लेते हैं, ये शो होता है। अभी ये देखिए आप, ये आप गाड़ी आ गई है दूसरी जो आज लाहौर से आई है हफ्ते बाद दिन। ये आप देखिए इसके एयर इनटेक के अंदर कितना ऑयल है, ये ऑयल से भरा हुआ है। आप इसको इग्नोर कर दें, इसको आप ना चेक करें, छोड़ दें और आप इंजेक्टर के पीछे पड़ जाएं तो ये भी गलत है। अब हम इस गाड़ी के जो है ना फ्यूल इंजेक्टर बाहर निकाल रहे हैं, ये भी आपको दिखाते हैं। मैंने आपको 3 गाड़ियाँ होगी मैंने जो आपको चीज़ें दिखा रहा हूँ। अब ये तीसरी गाड़ी है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इस वीडियो में। फिल्टर है, अब इन्होंने सारा काम कराया हुआ है। डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि मैंने उनको 20 दफ़ा कहा है कि इसका फ्यूल फिल्टर खोल लें, इसका फ्यूल फिल्टर खोल लें। करेंगे तो गाड़ी मिस फायरिंग करना छोड़ जाएगी और अब जगह पे आ जाएगी। जैसे ही आप 1 2 3 4 सिलेंडर के ऊपर आप क्लिक करेंगे और इंजन को स्टार्ट करेंगे तो वहाँ पे तो 0 0 आना चाहिए। ये अब दूसरी गाड़ी आ गई है जिसका हमने फ्यूल पंप खोला, उसकी ये देखिए 530 इसके अंदर डाल लें तो लिक्की बुली का ऑयल चेंज कर रहे हैं इसका 530। और ये इसका ओरिजिनल गियर ऑयल का डब्बा है, ये आप देख रहे हैं। टोयोटा का अगर आप गियर ऑयल चेंज करें ना, टोयोटा का आप गियर ऑयल चेंज करें, CVT चेंज करें जी, तो वो 13,500 14,500 का FE। अच्छा जी, फिर आप WS चेंज करें ना तो 13,500 से 14,000 का वो है। ठीक है जी, ज़िंदगी हमारी आसान हो गई है यार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। होंडा वीज़ल के ऊपर जो जो एरर आते हैं वो ज़्यादातर एरर आते हैं मिस फायरिंग के और P0172 के। ये जो एरर आते हैं ये जाने का नाम लेते नहीं हैं और मुझे भी इन एरर का काम करने में बड़ी मुश्किलात आती हैं। बड़ी फजल से अल्हम्दुलिल्लाह जो है फाल्ट हो जाता है क्लियर और ठीक हो जाता है। मगर जो मुझे कॉल्स आ रही हैं कराची, लाहौर, दीगर जो दूर इलाके हैं उधर से, तो कह रहे हैं हमने जो आप बताते हैं हम वो हमने काम कराए हैं मगर मसला हमारा हल नहीं होता। अब ये मैंने बताना इस वीडियो में डिटेल के साथ। आपने चेक करना ज़रूरी है, आप चेक करते नहीं हैं। जैसे कि स्पार्क प्लग हैं ओरिजिनल हैं कि नहीं आप चेक नहीं करते, मशीन के ऊपर टेस्ट नहीं करते। इग्निशन कोयल शॉर्ट है कि नहीं है, अगर शॉर्ट है तो चेंज करनी चाहिए आपको। और जैसे उसके ग्रिप होते हैं इग्निशन कोयल के, जो वायरिंग आती है ECU से, वो ग्रिप ठीक है या नहीं वो चेक करना चाहिए आपको। ऑक्सीजन सेंसर 1 2 चेक करना चाहिए, ठीक है या ख़राब है। एग्जॉस्ट लीक चेक करनी चाहिए आपको। फ्यूल इंजेक्टर, फ्यूल पंप तो बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं ये। इन गाड़ियों के अंदर फ्यूल इंजेक्टर और फ्यूल पंप बहुत ज़रूरी है चेक करना। ये GDI सिस्टम है, इसको आप इग्नोर कर सकते नहीं हैं और आप लोकल या आप जुगाड़ तरीके से ये चीज़ चेक कर सकते नहीं हैं। आपको इसके लिए GDI मशीन चाहिए फ्यूल इंजेक्टर के लिए, तभी आप टेस्ट कर सकते हैं। इसलिए मैंने कोई 3 4 गाड़ियों की वीडियो है होंडा विज़र की, वो मैंने बनाई है, तो हर एक का जो फॉल्ट है आपसे शेयर करूँगा। तो देखें वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको और अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो देखें वीडियो। विज़र है 2014, 15, 16, इन गाड़ियों में ये आप कोड देख रहे हैं, ये कोड आ रहे हैं मिस फायरिंग के और P0172 के, और गाड़ी के मसले हल नहीं हो रहे। मुझे काफ़ी सारी कॉल आ रही हैं कराची, लाहौर, इस्लामाबाद इस साइड से, और 2 4 5 गाड़ियाँ वर्कशॉप भी आई हैं, मैंने काम भी किया उनका। लास्ट टाइम जो 2 गाड़ियों का काम किया, एक तो भैया टाउन प्लेट से आई है और एक लाहौर से हैं डॉक्टर साहब, उनकी गाड़ी मैंने काम किया है। तो वो वीडियो मैं आपसे शेयर करूँगा दोनों गाड़ियों की। दोनों गाड़ियों के अंदर इशू यही है मिस फायरिंग का कोड। और एक जो कराची से मुझे कॉल आई है P0172 की, उसमें मेरी वीडियो है, मिस फायरिंग में मेरी वीडियो है। अब क्या होता है कि आप लोग वीडियो देखते हैं मगर आप लोग गाड़ी चेक करके उसको समझ के चीज़ को देख के ठीक है ख़राब है नहीं है इस तरह काम नहीं करते, जिसकी वजह से फॉल्ट क्लियर नहीं होता। हमारा मसला ये है कि हम जब भी पार्ट्स लेते हैं तो हमें काबली पार्ट्स मिलता है, ब्रांड न्यू पार्ट्स मिल जाता है। हम ब्रांड न्यू को टेस्ट नहीं करते, काबली को टेस्ट नहीं करते। जिस तरह उन्होंने बोला काबली है तो उठाया और चेंज कर दिया जी, काबली चेंज कर दिया है, स्पार्क प्लग चेंज कर दिए हैं, पंप चेंज कर दिया है, इंजेक्टर चेंज कर दिए हैं, फॉल्ट वहीं का वहीं है।
मगर टेस्ट नहीं किया होता। स्पार्क प्लग, इग्निशन कॉइल, अब फ्यूल पम्प खोल रहा है। जब ये कोड आते हैं मिस फायरिंग के और P0172 का आता है, तो P0172 क्या है? फ्यूल रिच, फ्यूल ज़्यादा आता है, तो ये कोड जनरेट होता है। और मिस फायरिंग का जो कोड आता है वो क्या है कि कोई चीज़ सिलेंडर से मिस है। जो इसके 4 सिलेंडर हैं, उसके अंदर हर एक सिलेंडर के लिए उसका सिलेंडर का ठीक होना, हेड के वाल ठीक होना, उसके टैपर ठीक होना बहुत ज़रूरी है। ये एक मैकेनिकल सिस्टम आ गया आपका। उसके बाद फ्यूल इंजेक्टर का सही इंजेक्ट करना, इग्निशन कॉइल का सही करंट देना, स्पार्क प्लग का ठीक होना, ये 3 चीज़ें हो गई। फिर इन्हीं चीज़ों की वायरिंग हो गई, ये चीज़ें हो गई। ये सब कुछ ठीक करने के बाद ही ये आप का मसला हल होगा। अब ये जो होंडा वीज़ल है हाइब्रिड, ये है GDI सिस्टम। इसका फ्यूल सिस्टम GDI है। ये इसका फ्यूल पंप है जो हमने खोला है, इसको हम चेक कर रहे हैं। हम लोग हर गाड़ी का मुकम्मल चेकअप करते हैं, एक एक चीज़ टेस्ट करते हैं। अगर डॉक्टर साहब हमारी वीडियो देख रहे हैं या जो मेरे सवला साहब आए हैं वो वीडियो हमारी देख रहे हैं, तो वो आपको कमेंट्स में लाज़मी बताएंगे कि हम लोग एक एक चीज़ चेक करते हैं और उस पर अच्छा खासा टाइम लगाते हैं, ताकि बार बार गाड़ी खोलनी ना पड़े। आप किसी के ऊपर यकीन मत करें, आप जो चीज़ लेके आते हैं, काबली है, न्यू है, उसको टेस्ट लाजमी करें, चेक लाजमी करें। आप चेक नहीं करेंगे तो मसला हल नहीं होगा। अभी हम ये देखें ना, ये फ्यूल फ़िल्टर जो है ये इतना गंदा नहीं है, ये फ्यूल फ़िल्टर इतना गंदा नहीं है। आप देखें ज़रा, काफ़ी गंदा है, बहुत ज़्यादा गंदा है। अब इसके अंदर ज़रात आ रहे हैं, ये या साफ़ हो जाए या चेंज करना पड़ेगा। इसके बाद ऑक्सीजन सिस्टम हमने खोला है इसका, ये कार्बन से भरा हुआ है। ये कार्बन से भरा हुआ है इसलिए है, जंग लगा हुआ है इसको, कि फ्यूल फिल्टर गंदा है। आप डॉक्टर साहब आए और देखिए कैटालिटिक की क्या हालत है। कैटालिटिक भी चौक है, मतलब गंदा है, बिल्कुल चौक नहीं है, गंदा है। ये भी साफ़ कर लेंगे, फ्यूल पम्प भी साफ़ हो जाएगा, फ्यूल कैटालिटिक इंजेक्टर भी साफ़ हो जाएगा। और आपने देखा फ्यूल इंजेक्टर मैंने इसके बाहर निकाले हैं, ये इसके फ्यूल इंजेक्टर हैं। अब ये ठीक है ख़राब है, हमें कैसे पता चलेगा कि ये ठीक है या ख़राब है? इनको टेस्ट करना ज़रूरी है, इनको मशीन के ऊपर टेस्ट करना ज़रूरी है, और एक दफ़ा नहीं बार बार चेक करना ज़रूरी है। अच्छा, ये तो एक गाड़ी होगी होंडा वीज़ल। अच्छा, उसका ये इशू आ गया, ये गाड़ी का भी फॉल्ट जो आ रहा है वो P0172 का आ रहा है। गाड़ी एक्स्ट्रा फ्यूल ले रही है और गाड़ी जो है पिक भी नहीं ले रही, मिस फायरिंग भी कर रही है, और साथ मिस फायरिंग का कोड भी दे देती है ये गाड़ी। अभी हम जो फ्यूल इंजेक्टर हैं वो अल्ट्रासोनिक कर रहे हैं। अल्ट्रासोनिक करने के बाद हम टेस्ट करेंगे गाड़ी के जो अपने हैं। अब जो डॉक्टर साहब वाली गाड़ी आई है वो भी मैं दिखाऊंगा, उसकी भी क्या सूरत हाल है। ये देखिए जाए, ये अब अल्ट्रासोनिक फ्यूल इंजेक्टर हो रहे हैं। आपके पास जब तक टूल पूरा नहीं होगा ना, मसला आपका हल नहीं है। मसला हल कैसे है? आपके पास स्पार्क प्लग मशीन होनी चाहिए, फ्यूल इंजेक्टर EFI GDI मशीन लाजमी होनी चाहिए। आप एक एक चीज़ सही से चेक करें और उस पर काम करें। आप देखें ये इसका EGR है, देखिए ये बिल्कुल बंद थे, अब मैंने बंद तो आपको दिखाई रही हैं, ये साफ़ हो गए हैं बिल्कुल, फ्यूल फिल्टर मुकम्मल साफ़ हो गया है। अच्छा खासा ये बंद था, ये साफ़ हो गया। थर्ड बॉडी भी गंदी थी, ये साफ़ हो गई है। स्पार्क प्लग अगर सही नहीं है तो आप चेंज करें। ये इसकी ऑक्सीजन सेंसर और फ्यूल इंजेक्टर अल्ट्रासोनिक हो गए हैं, ये बिल्कुल साफ़ हो गए हैं। सबसे मेन मसला ये जो होंडा वीज़ल है इसका फ्यूल सिस्टम का है। फ्यूल सिस्टम ठीक नहीं है इसका, तो ये गाड़ी कभी भी सेट नहीं होती है, लगातार तंग करेगी आपको। और आप कहेंगे यार मैंने ये भी करा दिया, इंजेक्टर भी चेंज करा दिए, प्लग भी चेंज करा दिए, कोयलें भी चेंज करा दी, गाड़ी मेरी वही की वही है। क्योंकि आप
टेस्ट नहीं करते, आपके पास GDI मशीन ही नहीं है जिस पे आप टेस्ट करें। अब ये अल्ट्रासोनिक हो गया ना, अब हमने इसको लगाना है मशीन के ऊपर और टेस्ट करना है। अब मशीन हमें ये बिल्कुल क्लियर देगी इंजेक्टर, तो हम समझेंगे कि काम मुकम्मल हो गया। ये GDI इंजेक्टर है, ये EFI नहीं है। EFI आपके हमेशा इनटेक के ऊपर लगे होते हैं और वो इनटेक के ज़रिए देते हैं फ्यूल। GDI आपके इनटेक के नीचे डायरेक्ट लगे होते हैं सिलेंडर के अंदर, जो डायरेक्ट देती हैं पेट्रोल और देते हैं बहुत ज़्यादा प्रेशर से, 200 PSI प्रेशर होता है GDI का। इनका एक्स्ट्रा फ्यूल होना भी ख़राब है, कम फ्यूल होना भी इनके लिए, गाड़ी के लिए ख़राब है। एक्स्ट्रा फ्यूल होगा तभी मसला है। और ये देखें आप, ये हमने इसका कैटालिटिक खोला है और जो इसका कैट है, अब ये सेंसर 2 है, हमने नीचे से कैटालिटिक 2 जो है ये पूरा पूरा बाहर निकाल लिया है और ये गंदा है। और इससे ऊपर जो लगा हुआ है वो ज़्यादा गंदा होता है, दोनों को साफ़ करना ज़रूरी है। अब फ्यूल पम्प जो है ना साफ़ हो गया है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गया है। अगर बहुत गंदा तो हम चेंज करते हैं। लास्ट टाइम हमने जो काम किया है ये हफ्ते वाले दिन, तो हमने डॉक्टर साहब की गाड़ी का फ्यूल पम्प चेंज किया है कि उसकी बहुत बुरी हालत थी, वो उसके अंदर ज़रात आ रहे थे, पूरा पम्प चेंज किया हम लोगों ने। अब देख रहे हैं ये 50 PSI 55 PSI पे दे रहा है प्रेशर। लास्ट टाइम मुझे कॉल जो आई है कराची से, वो कहते हैं जी 30 PSI प्रेशर दे रहा है, 25 से 30 PSI प्रेशर दे रहा है। मैं कहा कम है प्रेशर। कह रहे हैं मैंने शेर शाह से मुकम्मल इंजेक्टर लेकर चेंज किए हैं। मैंने चेक तो नहीं किया आपने? चेक करना ज़रूरी है। अब हम कैट कर रहे हैं क्लीन, कैट वाश लिक्विड के साथ। एग्जॉस्ट भी ओके हो गया, फ्यूल पंप भी ओके हो गया, एयर इनटेक जो है वो भी ओके हो गया, EGR भी साफ़ हो गया। सारा जो है कार्बन सारा ट्रे के अंदर आ जाएगा, जितना कार्बन है सारा ट्रे के अंदर नीचे, क्योंकि हमने नीचे से कैट खोला हुआ है। हम लोग कैट खोल के साफ़ करते हैं, लगे लगाए नहीं। हाँ, जो साथ ये जो है कैट 1 ये साथ लगा रहता है, ये हम नहीं खोलते। ये कैट 2 है, ये हम साफ़ कर रहे हैं बाहर निकाल के, ये बाहर निकालना पड़ता है, ये लगे लगाए नहीं होता। जो भी कैटालिटिक सीधा होगा नीचे वो आपको बाहर निकालना पड़ेगा। इस तरीके से आप साफ़ कर लेंगे कैटालिटिक को। कैटालिटिक साफ़ होना, फ्यूल पंप का ठीक होना, इंजेक्टर अच्छे होने और ठीक होने, और स्पार्क प्लग का ठीक होना, कहीं कोयल का शॉर्ट ना होना, तब आपका मसला हल होगा। और ऑक्सीजन से 1 ऑक्सीजन से 2 दोनों ठीक हों, ये हमेशा ठीक होते हैं, ख़राब नहीं होते। मेन मसला जो आता है वो कैट चोक होता है, फिल्टर चोक होता है, जिसकी वजह से फ्यूल इंजेक्टर ख़राब होते हैं। अब देखते हैं फ्यूल इंजेक्टर, देखें आप, अब ये टेस्ट हो रहे हैं। ये मगर आपने 4 चेंज कर रहे हैं, एक ही इंजन से खुले हुए, 2 नहीं। ज़िंदगी हमारी आसान हो गई है यार। बच्चा स्टाफ से भी जाके अभी आप देखें जी, ये टेस्ट पहला टेस्ट हुआ है, आइडियल टेस्ट हमने किया है। ये चारों के चारों फ्यूल इंजेक्टर लेवल ही नहीं है, हर एक अपने लेवल से आगे पीछे है। ये चारों के चारों फ्यूल इंजेक्टर सही नहीं है, ये चारों के चारों फ्यूल इंजेक्टर चेंज करने चाहिए। आप ये मत कहें कि 2 अच्छे हैं और 2 बुरे हैं, 2 चेंज कर दें, ऐसे नहीं। जब भी आप फ्यूल इंजेक्टर चेंज करें तो आप सारे चेंज करें, चारों के चारों। अब ये फ्यूल इंजेक्टर देखें ना, ये फ्यूल इंजेक्टर सही नहीं है, तो आपका मसला हल नहीं होगा। आप कहेंगे मैंने कैट भी कर दिया, मैंने पंप भी कर दिया, मैंने प्लग भी चेंज कर दिया, मैंने कोयलें भी चेक कर ली,
मेरा मसला वहीं का वहीं, क्योंकि आपके जिसने फ्यूल इंजेक्ट करना है, इंजेक्टर जो है वही ठीक नहीं है, तो आपका सारा सिस्टम क्या ठीक होना। आपके सारे सिस्टम, बकाया सिस्टम का ठीक होना ज़रूरी है। फ्यूल पम्प, फ्यूल फिल्टर और फ्यूल ये कहते हैं ये डाटा के मीटर, ऑक्सीजन सामान, टू एयर सेंसर, गाड़ी की एयर लीक, ये ठीक होनी चाहिए। ये ठीक होने के बाद फ्यूल इंजेक्टर भी ठीक होने चाहिए, सारे का सारा सिस्टम ठीक होना चाहिए, फिर मसला हल है ना। अब ये जो है ऑटो टेस्ट करेगी, मैं अब ऑटो टेस्ट में दिखाता हूँ ताकि ये इंजेक्टर बेहतर हो जाए। अगर ऑटो टेस्ट पे भी ये बेहतर नहीं होते तो मसला हल नहीं है। फिर 2 करेगा, फिर 3 करेगा, फिर 4, फिर 5, फिर 6। सब टेस्ट करने के बावजूद हमने 6000 RPM, 2000 RPM, 4000 RPM सब चेक कर लिया, मगर बात वहीं की वहीं है। फ्यूल इंजेक्टर जो है वो अपनी जगह पे ही है। आप इसके ऊपर जब भी टेस्ट करेंगे ना, 6000 RPM, 2000 RPM, 4000 RPM, आप सारे टेस्ट करेंगे इसके ऊपर, तो ये एक ही लेवल पे आना चाहिए इनको, एक ही लेवल के ऊपर, मगर ये नहीं आ रहे, ये चेंज करने पड़ेंगे। अब हमने ये मंगवाए हैं फ्यूल इंजेक्टर, इंजन से खोल के मंगवाए हैं। ये आप देखें, चारों के चारों सेम है, बिल्कुल सेम चारों के चारों, और बहुत ही अच्छी कंडीशन में है। और हमें कैसे पता चलेगा ये ठीक है ये ख़राब है। हम इनको अल्ट्रासाउंडिंग करते हैं दोबारा, और दोबारा टेस्ट करेंगे, चेक करेंगे, एक दफ़ा नहीं 10 दफ़ा। आप एक दफ़ा जनरेटर लेके आएँ, टेस्ट करें, नहीं ठीक, दोबारा लेके आएँ, चेक करें, नहीं ठीक, दोबारा लेके आएँ। जब तक सही लेवल शो ना हो आप फ्यूल इंजेक्टर नहीं लगा सकते। आप तब भी लगाएंगे जब चारों के चारों सेम परफॉर्मेंस दे रहे हो, सेम लेवल हो उनका, सेम स्प्रे हो उनका, ज़रा उसमें फ़र्क ना हो, तब आप लगाएंगे तो मसला आपका हल होगा। अदरवाइज़ आपका मसाल नहीं होगा। आप देख रहे हैं ये चारों के चारों लेवल हैं। ये हमने 2-3 सेट मंगवाए हैं, देख रहे हैं आप, एक कितने पड़े हुए हैं देख रहे हैं आप, एक नहीं मंगवाया हुआ हम लोगों ने, 2-3 सेट मंगवाए हुए हम लोगों ने। जो बेहतर हुए हैं वो हम लोगों ने लगाए हैं। देख रहे हैं ये अब माशाल्लाह ओके हैं, चारों का लेवल बिल्कुल बराबर हो गया है। ये देखें आप, बिल्कुल एक जैसा लेवल है। माशाल्लाह। तो अब ये जनरेटर ठीक है, ये हम जनरेटर फिट करेंगे। ये माशाल्लाह कैटाटिक साफ़ हो गया, देखें आप, ये भी कैटाटिक साफ़ हो गया, कैटाटिक 2 भी साफ़ हो गया, सेंसर 2 भी क्लीन हो गया, अल्ट्रासोनिक हो गया, सेंसर 1 भी क्लीन हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसका गियर ऑयल हम चेंज कर रहे हैं, क्लच ऑयल इसका चेंज कर रहे हैं, इंजन ऑयल हम इसका चेंज कर रहे हैं। ये इसमें आता है ATF DW1 अल्ट्रा जैपनीज़। इसके अंदर भी काफ़ी आता है, आपने देख के ओरिजिनल जिससे लेना है वो आप चेंज करें। और ये इसके अंदर आता है जी BF.4 स्किन का ब्रेक ऑयल, ये आप इसके अंदर फिल करें। हम इस गाड़ी का फुल काम कर रहे हैं, मगर जो मेन मैंने आपको साथ शेयर किया है वो फ्यूल इंजेक्टर आप जब तक GDI मशीन के ऊपर टेस्ट नहीं करेंगे तो मसला आपका हल नहीं है। अब गाड़ी का क्लच ऑयल चेंज हो रहा है, आपने अच्छा इसका अपना ओरिजिनल .4 के लगाना है। आपने इसका अपना ओरिजिनल जो गियर ऑयल है वो आपने चेंज करना है। स्पार्क प्लग इसके अपने ओरिजिनल आपने चेंज करना है। कितना गंदा हुआ है क्लच ऑयल, इस तरीके से आप निकाल लेंगे बाहर। तो आप जब भी इसका काम कर रहे हैं होंडा वीज़ल का, तो एक एक चीज़ सर्विस चेक करें, और जो पार्ट यूज़ करें वो इसके ओरिजिनल होने चाहिए, जुगाड़ नहीं, ओरिजिनल पार्ट्स होने चाहिए, तो मसला आपका हल है। इस गाड़ी के अंदर जब ये हो जाती है पुरानी तो लोग काम नहीं कराते, मतलब 1.5 लाख चल गई, 2 लाख चल गई, उसके बाद लेके आते हैं गाड़ी। तो फिर बहुत सारे, जिस तरह इस गाड़ी का गियर ऑयल है, क्लच ऑयल है, ब्रेक ऑयल है, स्पार्क प्लग हैं, फ्यूल पंप है, फ्यूल इंजेक्टर हैं, इग्निशन कोयल है, कितना खर्चा इसके ऊपर हो गया। और देखिए आप क्लच ऑयल का हाल क्या हुआ है। अब यहाँ पे क्लच, ड्यूल क्लच क्या करे, आप उसका ब्रेक ऑयल चेंज करें टाइम के ऊपर, तो क्या करें ड्यूल क्लच। जितनी खामियां इस गाड़ी के बारे में बताई जाती हैं, ये ड्यूल क्लच है, इसकी मिस फायरिंग के कोड जाते नहीं हैं, ये इसके एरर आ जाते हैं, एक थोड़ा सा मसला आता है सारी बत्तियाँ ऑन हो जाती हैं, ये आपको वार्निंग देती है। आपको चाहिए आप वार्निंग से पहले काम कराएं। अक्सर लोग बताते हैं, लास्ट टाइम 2 विज़िल आई हैं, एक 80 लाख किलोमीटर चली हुई थी और एक 1 लाख को चली हुई थी, एक पेशावर से आई है और एक आई है वेस्टेज से।
और दोनों टाइम पे काम करके चले गए, कोई ख़र्चा उनका नहीं हुआ। सिर्फ हमने पंप खोला, इंजेक्टर खोले, चेक किए, बाद टेस्ट किए, प्लग खोले, प्लग ख़राब थे, एक बंदे ने नए मंगवा के चेंज कर लिए, एक ने कहा अभी फ़िलहाल लगा दें, बाद में हम चेंज करेंगे। तो उन लोगों का ख़र्चा हुआ ही नहीं है और काम करा के वो चले गए। आप 80,000 किलोमीटर के बाद होंडा वीज़ल की फुल मेंटेनेंस कराया करें, फुल ट्यूनिंग। 80,000 किलोमीटर बहुत होते हैं। और 40,000 किलोमीटर आपने गियर ऑयल और क्लच ऑयल और गियर ऑयल चेंज करना होता है इसका 40,000 किलोमीटर के बाद। 60,000 रुपये कर सकते हैं आप गियर ऑयल, मगर क्लच ऑयल 40,000 किलोमीटर के बाद आपने चेंज करना है। इतने बिल्कुल खाली हो गई हैं, इनको साफ़ कर लेंगे और ये ऑयल इसके अंदर हम डाल देंगे। अब ये चीज़ें गाड़ी की ज़रूरत है, ये तो करनी पड़ेंगी और इतनी महंगी भी नहीं है। आप टोयोटा का अगर आप गियर ऑयल चेंज करें ना, टोयोटा का आप गियर ऑयल चेंज करें, CVT चेंज करें जी, तो वो 14 13,500 14,000 रुपये का FE। अच्छा जी, फिर आप WS चेंज करें ना तो 13,500 से 14,000 रुपये का वो है। ठीक है जी, कितना महंगा हो गया। इसका ये जो बोतल है, ये मेरे ख्याल में मुझे पता नहीं कितने की है, इसका रेट पता नहीं मुझे, और सस्ती है ये मेरे ख्याल की। और जो गियर ऑयल है वो इसमें डलता है 2 लीटर। आप 4 लीटर का डब्बा लेते हैं, 2 लीटर वो रख लेते हैं, 2 लीटर वो दे देते हैं, 2 लीटर वो किसी और को सेल कर देते हैं। तो मैं 9-10 हज़ार रुपये का पड़ता है। तो सबसे सस्ता तो इसका इसका काम हुआ, फिर तो महंगा तो ना हुआ काम। हाँ, फ्यूल इंजेक्टर इसके महंगे हैं, करना पड़ते हैं, टेस्ट करके लगाएं। अगर आप टाइम पे काम कराएं तो फ्यूल फिल्टर का सही टाइम पे साफ़ हो तो ये फ्यूल इंजेक्टर भी ख़राब इसके नहीं होते। इग्निशन कोयल जो है वो आपको जो करोला की है, ये जो 1.3 और 1.6 की हैं, वो अच्छी खासी महंगी हैं और इसकी सस्ती हैं। तो बहुत सारी चीज़ें इसकी सस्ती है, महंगी नहीं है। और बैटरी इसकी लॉन्ग लाइफ होती है, उसको भी आप सर्विस कराते नहीं हैं। जैसे हमने कल गाड़ी की बैटरी खोली है, फैन पे बंद पड़ा हुआ है उसका, बैटरी के अंदर मिट्टी मिट्टी है। आपकी गाड़ी गंदी नहीं हुई, मसला नहीं दे रही, अगर 80,000 लाख किलोमीटर चल गई है तो आप फुल ट्यूनिंग करवा लें। क्लच ऑयल, गियर ऑयल अगर आपने चेंज करवाते टाइम पे ठीक है। फ्यूल फिल्टर, अक्सर फ्यूल फिल्टर नहीं खुला होता, वो हम लोग खोलते हैं। देख रहे हैं क्या हाल हुआ मेरे मेरे ख्याल का, जब मैंने सारा निकाला और सारा चेंज किया। अब ब्रेक ऑयल चेंज हो गया इसका, क्लच ऑयल चेंज हो गया इसका, गाड़ी तो थोड़ी सी बेहतर हो जाएगी ना, ज़ीरो हो जाएगी। तो ये चीज़ें लाजमी जो हैं करनी चाहिए। और अच्छी तरीके से जो ब्रेक ऑयल है वो बोतलों में से निकाल निकाल के और नया आप डाल देंगे साफ़ करके। इतना बड़ा काम नहीं है ये। ये था क्या? ये आप ना असल ऑयल की वो बात लगी है। सॉरी। पतला कर दिया। वो स्पॉट वाली है। अखाई रमजान 0 ओ ये चाहिए। हां मजा आएगा राइट। हां। इतने लॉन्ग नहीं बस यार। लॉन्ग से लिए। तो पता नहीं लॉन्ग से। अभी रुको ने। कहां आया? क्या? अरे वाले कहते हैं इंजन ऑयल भी चेंज कर दें और लिक्की मोली का ऑयल डाल दें। तो हम ये डाल रहे हैं इसके अंदर लिक्की मोली का 5W30, क्योंकि पहले वो यूज़ कर रहे थे 10W40। तो मैं क्या एकदम आप 020 भी ना आए, आप पहले 530 इसके अंदर डाल लें। तो लिक्की मोली का हम ऑयल चेंज कर रहे हैं इसका 530। और ये इसका ओरिजिनल गियर ऑयल का डब्बा है, ये आप देख रहे हैं। जैसे ही वहाँ से फिलिंग नट से जो है इसका लेवल नट है उससे बाहर आना शुरू हो जाए तो बस, जैसे कि ये लगा होता है इसका लेवल नट, देख रहे हैं आप, यहाँ लगा होता है, वहाँ से आना शुरू हो गया तो हमने नट लगा दिया। इसमें 2 लीटर से ऊपर ऑयल नहीं आता, गियर ऑयल सिर्फ 2 लीटर आप डालेंगे, ड्रेन करेंगे और ऑयल डाल देंगे। इसके जहाँ पर ड्रेन नट लगा होता है वहीं के उसी के अंदर फिल्टर होता है, वो आप साफ़ कर लेंगे। जैसे पीसी वाल है, ये हमने साफ़ करके लगा दिया है, क्योंकि एयर इनटेक के अंदर बहुत ऑयल था, ये बंद था, लीक हो रहा था। हमने इसको साफ़ किया तो ये काम करना शुरू हो गया। ये अब दूसरी गाड़ी आ गई है जिसका हमने फ्यूल पंप खोला, उसकी ये देखिए फ्यूल पंप की हालत। ये अब दूसरी गाड़ी है, ये वो गाड़ी नहीं है। ये जो गाड़ी खड़ी है आप देख रहे हैं ये वाली, इसका सिर्फ मेंटेनेंस हो रही है, इसका कोई एक्स्ट्रा काम नहीं है। ये फ़ैन के अंदर था इसका, हमने साफ़ किया, फुल ट्यूनिंग इस गाड़ी की इसका कोई ख़र्चा नहीं हुआ। हाँ,
प्लग कमज़ोर थे, कहते हैं हम बाद में चेंज कर लेंगे, उन्होंने चेंज नहीं किया। ये माशाल्लाह सारी फिटिंग गाड़ी की हो गई है, एक एक चीज़ अपनी जगह लगी है। नीचे कोयर, स्पार्क प्लग, ऑक्सीजन 1 2, एयर सेंसर, एयर इनटेक, कूलेंट चेक कर लिया इसका हमने। अब हम गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। जब आप गाड़ी को करेंगे स्टार्ट तो पहले सेल्फ स्टार्ट होगी, थोड़ा सेल्फ लंबा लगेगी, क्योंकि फ्यूल फिल्टर खाली, इंजेक्टर खाली, थोड़ा सा लंबा लगेगी। और क्या पता लंबा ना भी ले, मगर लेती है लंबा। ठीक है जी, ये होगी गाड़ी स्टार्ट। इस टाइम ये ईवी के ऊपर है। हमने इसको कंप्यूटर स्कैनिंग करनी है। कंप्यूटर स्कैनिंग करने के बाद हमने थर्ड बॉडी रीसेट करनी है। ये होगी इसकी थर्ड रनिंग और थर्ड बॉडी होगी रीसेट। ये मैंने काफ़ी दफ़ा बताया हुआ है स्कैनर के ऊपर किस तरह आपने रीसेट करनी है। अब गाड़ी करते हैं स्टार्ट, गाड़ी होगी स्टार्ट। इस टाइम गाड़ी स्टार्ट है माशाल्लाह। इसका रडार लगा हुआ नहीं है, जिसकी वजह से लाइटें शो कर रही है सामने। अब आपने गाड़ी को कर लेना है स्पोर्ट के ऊपर। आप स्पोर्ट का बटन दबाएंगे तो गाड़ी इंजन पे आ जाएगी। जब गाड़ी इंजन पे आ जाएगी तो आपने इसकी मिस फायरिंग की वैल्यू दे लेनी है कि गाड़ी मिस फायरिंग कर रही है क्यों नहीं कर रही। आप जब गाड़ी स्टार्ट करेंगे स्पोर्ट के ऊपर, थोड़ा सा गाड़ी के अंदर लैग आएगा, क्योंकि आपने सारा काम किया होता है, थोड़ा टाइम लेता है। जैसे ही 1-2-3 मिनट गुजरेंगे तो गाड़ी मिस फायरिंग करना छोड़ जाएगी और अब जगह पे आ जाएगी। जैसे ही आप 1 2 3 4 सिलेंडर के ऊपर आप क्लिक करेंगे और इंजन को स्टार्ट करेंगे तो वहाँ पे तो 0-0 आना चाहिए। एक भी रीडिंग आगे पीछे नहीं होनी, जिस तरह भी यहाँ पे 0-0 आ रहा है, और ज़रा भी गाड़ी में मिस फायरिंग नहीं है। और गाड़ी को हम लोगों ने ड्राइव किया है, चेक किया है, ओके है। देखा आपने रीडिंग गाड़ी की बिल्कुल ओके है। और आप ये रीडिंग जब गाड़ी आपके पास आए मिस फायरिंग का कोड लेके P0172 का कोड लेके आए आग बस गाड़ी, तो आप इसी तरह सिलेंडर मिस फायरिंग की रीडिंग चेक कर लें। अगर ये 0 से आगे जा रही हैं, आप 10 12 15 इस तरह जा रही हैं, मगर ज़्यादा रीडिंग बढ़ रही है, तो आप समझ जाएं कि आपकी गाड़ी में मिस फायरिंग हो रही है। मिस फायरिंग में क्या चेक करना है आपने? फ्यूल पंप, फ्यूल इंजेक्टर, इग्निशन कोयल, स्पार्क प्लग। अगर ये ओके हैं तो आप में टेपर चेक कर लेने हैं, ये शो होता है। अब ये देखिए आप, ये आप गाड़ी आ गई है दूसरी जो आज लाहौर से आई है हफ्ते बाद दिन। ये आप देखिए इसके एयर इनटेक के अंदर कितना ऑयल है, ये ऑयल से भरा हुआ है। आप इसको इग्नोर कर दें, इसको आप ना चेक करें, छोड़ दें और आप इंजेक्टर के पीछे पड़ जाएं तो ये भी गलत है। आज मैंने पूरी डिटेल वीडियो बनाई है आपके लिए, पूरी डिटेल वीडियो मिस फायरिंग के ऊपर, P0172 के ऊपर। मुझे काफ़ी कालें आ रही है, मसला हल नहीं हो रहा। तो आप देखें इसके एयर इनटेक का हाल। और अब मैं आपको दिखाता हूँ इसके जो EGR लाइन है, ये आप देखें, ये इसका भी यही हाल है। जो भी अपनी गाड़ी का काम कराया दिखाया आपको, इसके मैं इंजेक्टर चेंज किए हैं, उसका भी यही हाल था। ये आप देख रहे हैं बिल्कुल EGR लाइन बंद है। यहाँ पे आप इंजेक्टर के पीछे पीछे पड़ जाएँ तो ये भी गलत है। आपने मुकम्मल गाड़ी चेक करनी होती है, एक एक चीज़ आपने सलीस चेक करनी होती है, तब मसला होता है। ये लगा वैसे EGR, वो EGR लाइन है, तो आप EGR को साफ कर दो, लाइन वहीं की वहीं है, तो ये भी सही नहीं है। आपने हर तरफ से चेक करना है गाड़ी को। अब ये देखिए आप, ये गाड़ी हमने खोली है, पहले काम हुआ है, इसके इंजेक्टर के कॉमन रेल के जो काबले हैं वो लगे हुए नहीं हैं। किसी ने खोला जोड़ा और काबले नहीं लगाए, कितनी बुरी बात है। और ये देखिए इसका फ्यूल फिल्टर, और ये देखिए फ्यूल फिल्टर इसका बिल्कुल गंदा है, ये ज़रात दे रहा था, बहुत बुरी हालत है इसकी। ये आप देखें ना, अब ये लाहौर से गाड़ी आई है और इन्होंने काफ़ी काम कराया गाड़ी का, क्योंकि आप देख रहे हैं कि इंजेक्टर के काबले लगे, इंजेक्टर के कॉमन के काबले लगे हुए नहीं है। इसका मतलब पहले गाड़ी खुली हुई है। अब पहले गाड़ी खुली है, ना इनटेक साफ़ हुआ है, ना EGR साफ़ हुआ है, कितनी बुरी बात है। लास्ट टाइम गरांडी रात को गरांडी गाड़ी आई है, वो हमने खोली, क्या मैं फुल ट्यूनिंग करा के आ रहा हूँ, सब कुछ करा के आ रहा हूँ,
वो हमने चेक किया तो कुछ नहीं हुआ, फ़िल्टर गंदा, कैट गंदा, प्लग जो है वो चाइना के डाले हुए हैं। तो ये इस तरह बेइज्जती होती है यार, थोड़ा ख्याल करें। ये देखें ना आप, ये इसका फ्यूल फ़िल्टर है। अब इन्होंने सारा काम कराया हुआ है। डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि मैंने उनको 20 दफ़ा कहा है कि इसका फ्यूल फ़िल्टर खोल लें, इसका फ्यूल फ़िल्टर खोल लें, मगर वो फ्यूल फ़िल्टर उन्होंने नहीं खोला। आज आपने खोला फ्यूल फ़िल्टर, अब देखिए कैसे ज़रात आ रहे हैं, ज़रे छोड़ रहा है, इसका फ़िल्टर ख़राब हो गया है। ये पूरे का पूरा पम्प हमें चेंज करना पड़ेगा। इस गाड़ी के ऊपर बहुत खर्चा हुआ है। ये इसकी कबर रेल है, देख रहे हैं आप, और ये इसकी फ्यूल इंजेक्टर है, और काबले लगाए नहीं है, और कोई चूड़ी ख़राब नहीं है, सब चूड़ियाँ ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, सिर्फ काबले लगाए नहीं है, 2 लगा के छोड़ दिए है। खुदा न खास्ता अगर ये लूज़ हो जाए और प्रेशर बाहर आ जाए तो गाड़ी को फ़ौरन जो है वो तो मसला हो जाएगा। अब हम इस गाड़ी के जो है ना फ्यूल इंजेक्टर बाहर निकाल रहे हैं, ये भी आपको दिखाते हैं। मैंने आपको 3 गाड़ियाँ होगी ये मैंने जो आपको चीज़ें दिखा रहा हूँ। अब ये तीसरी गाड़ी है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इस वीडियो में। अच्छा जी, अभी आप इस गाड़ी की फ्यूल इंजेक्टर चेक करना, मैं आपको दिखाऊंगा। एक तो काबल लगे हुए नहीं है, GR बंद है, टैंक के अंदर ऑयल भरा हुआ है, फ्यूल पंप पे कोई गंदा है, तो क्या फ़ायदा हुआ काम कराने। काम कह रहे हुए सब मैंने काम कराए हैं, काम हुआ है, आप देख रहे हैं काम नहीं हुआ हुआ है। प्रॉपर काम नहीं होता, मसले हल नहीं होते। गाड़ी वाले कहते मैंने काम कराया है, उनको पता नहीं होता कि करना क्या है। हम लोगों ने ही उनको अच्छा गाइड करना है, हम लोगों ने उनको बुरा गाइड करना है। आप जब काम करें तरीके से काम करें ताकि गाड़ी का मसला हल हो। अब ये इंजेक्टर हैं, ये भी मैं आपको चेक करता हूँ मशीन के ऊपर, इनकी सूरत हाल क्या है। अभी ये बताएगा इंजेक्टर ठीक नहीं है। ये है स्पार्क प्लग, हम इसके स्पार्क प्लग चेंज कर रहे हैं, ब्रांड न्यू हम डाल रहे हैं। हम अब हमारे से मिल जाते हैं स्पार्क प्लग, क्योंकि जो इसके अंदर जो स्पार्क प्लग लगे हुए थे वो सही नहीं थे, इसके ओरिजिनल नहीं थे। वो कहते हैं मैं उनको वापस कर दूंगा, वो काबली थे मगर सही नहीं थे। अच्छा, होंडा विजन में काबली स्पार्क प्लग नहीं चलेगा। इस गाड़ी के स्पार्क प्लग, इग्निशन कॉइल, फ्यूल इंजेक्टर, फ्यूल पम्प, ये सब चीज़ें चेंज हुई हैं और फुल चेकअप हुआ है गाड़ी का। इंजन ऑयल, गियर ऑयल, क्लच ऑयल उन्होंने चेंज कराया हुआ था। ये देख रहे हैं इंजेक्टर हमने चेंज किए हैं और जो सही है वो लगा दी हैं, और गाड़ी ड्राइव हो रही है, और ड्राइविंग माशाल्लाह गाड़ी A1 हो रही है, और फिर एवरेज अच्छी दे रही है, पिक अच्छी गाड़ी की, और दोबारा गाड़ी का एरर नहीं आया अल्हम्दुलिल्लाह। गाड़ी बिल्कुल ओके है, और अच्छी खासी तसल्ली की हम लोगों ने गाड़ी की। जी अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर ज़िया बात कर रहा हूँ। आपने कहा था कि आपको इन्फॉर्म करूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी देर से मैं गाड़ी चला रहा हूँ। भेरा जस्ट अभी क्रॉस किया है, और गाड़ी जो है वो हमारी 110 के क्रूज़ के ऊपर है। गाड़ी की एवरेज जो है वो भी काफ़ी बेहतर हो गई है, और गाड़ी काफ़ी स्मूथ रनिंग में भी है, और किसी किस्म का जो है ना वो प्रॉब्लम नहीं आया रात से ऑनवर्ड। और बड़ा मतलब एवरेज में जो इम्प्रूवमेंट आई है वो तो बहुत ही ज़बरदस्त है। आप अभी देख सकते हैं हमने गाड़ी जो है वो तकरीबन 205 किलोमीटर चला ली है, और मेरी एवरेज जो है वो 21.3 है, और 110 के क्रूज़ के ऊपर है। और हाँ, इको मोड लगाया हुआ है मैंने तो, लेकिन बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस है और बहुत ठीक चल रहा है सारा कुछ। थैंक यू वेरी मच मंसूर भाई, थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका, आपने फीडबैक दिया तो माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया आज चारों गाड़ियों का। तो आपके साथ फुल डिटेल शेयर की है, तो इस तरीके से आप काम करेंगे तो मस्त तैयार हो जाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज पार्टनर कैम करें, दूसरी पढ़ें तो याद रखें। अल्लाह हाफिज़।